الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم حضرات علماء کرام عمائدین شہر بزرگوں بھائی اور دوستوں آج کے آپ کے اس اجلاس کی خصوصیت یہ ہے کہ سردی ہونے کے باوجود آپ حضرات ابھی تک قرآن کی محبت میں اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے پاکیزہ دین کی محبت میں ڈٹے اور جمے ہوئے ہیں۔ ذمہ دار حضرات کا حکم ہوا، چند منٹ کے لیے میں آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں۔ قرآن مقدس کی فضیلت جس کے عنوان سے معنمن کر کے اجلاس منعقد کیا گیا ہے، حضرت مولانا غیور صاحب نے بھی کچھ آپ کو جھنجھوڑنے کی کوشش کی، حضرت مولانا عبدالعلیم صاحب فاروق دامت برکاتہم نے بھی آپ کو قرآن کی صداقت و حقانیت اور اس کی عظمت پر متوجہ کیا۔ مجھے صرف ایک شبہ جو ہمارے اور آپ سب کے ذہنوں میں ہے اس کو دور کرنا ہے۔ یہ بات ایک زمانے سے کہی جا رہی ہے کہ اگر ہمارا بچہ قرآن پڑھے گا تو کیا ملے گا، یہ سوال ہے اور یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے تقریباً 200 سال سے پوری دنیا میں یہ آواز لگائی جا رہی ہے، ایک ہے تو ابھی نہیں اور دو کے آگے کبھی نہیں، یعنی زیادہ بچے پیدا کرو گے تو بھوکے مر جائیں گے۔ یہ آواز بہت زمانے سے دنیا میں لگ رہی ہے، لیکن ذرا حقیقت کی آنکھوں سے دیکھو۔ مجھے اپنا بچپنا بھی یاد ہے اور آج کا دور بھی دیکھ رہا ہوں۔ بچپن میں جب اس ملک کی آبادی آدھی تھی، اس وقت لوگ تنگ دستی، مفلسی اور غربت کا شکار تھے۔ لوگوں کو پیٹ بھر کھانا نہیں ملتا تھا، اوڑھنے کے لیے لوگوں کے پاس رضائیاں نہیں تھیں، بس کمزور طبقے کے لوگ رات کو جاڑے سے پریشان ہو کر کے آگ جلا کے بیٹھ جاتے تھے، سردی سے بچاؤ کا انتظام ان کے پاس نہیں تھا۔ کودو، ساما، کاکن، باجرا، جوار کی روٹی کھاتے کھاتے جبڑے چھن جاتے تھے۔ دنیا کی آبادی اس وقت آدھی تھی، آج ڈبل آبادی ہے۔ اللہ تعالیٰ میدے کی روٹیاں، شیرمال، کولچے، نہاری، پراٹھے اور پتہ نہیں کیا کیا کھلا رہا ہے۔ آواز تو بےمانوں نے یہ لگائی تھی اگر زیادہ بچے ہوں گے دنیا کی آبادی بڑھے گی تو بھوکے مر جاؤ گے، لیکن رزاق اللہ کی ذات ہے، اس نے ساری دنیا کو بتایا کہ نہیں، رزق کا گھٹانا اور بڑھانا یہ بھی اللہ کے قبض قدرت میں ہے، نہ تمہارے کہنے سے گھٹے گا نہ تمہارے کہنے سے بڑھے گا، آبادی اور بڑھے گی اور رزاق اور بڑھائے گا۔ یہ مثال میں نے اس لیے دی کہ یہ مثال ہم اپنے دماغ و شعور سے سوچ کر محسوس کر سکتے ہیں کہ ہاں ایسا ہے اور ایسا ہوا۔ اسی طریقے سے کمزور ایمان کے لوگوں نے یہ واویلا مچا رکھا ہے کہ آپ کے بچے حافظ قرآن بنیں گے، عالم دین بنیں گے تو کیا کھائیں گے۔ دعا
2000, 5000, 7000, बहुत से बहुत 10000 की तनख्वाह मिलेगी तो क्या होगा उसमें? बेशक कुछ नहीं होगा इतने में। इसलिए मैं मदरसे के जिम्मेदारों से और गांव के चौधरियों से ये गुजारिश भी कर रहा हूँ कि अपने इमामों की तनख्वाह को इतनी रखिए कि वो किसी और के मोहताज अपनी जरूरियात के पूरे करने में न रहे, वरना अगर उन्होंने दाएं बाएं झांकना शुरू कर दिया, जैसे बाज लोगों ने देखा कि मेरी तनख्वाह की जरूरत नहीं पूरी हो रही है, बात मैंने अभी करीब में सतरिक के अंदर भी कही थी, तो उन्होंने ताबीज गंडे का सहारा लेना शुरू कर दिया, ईसा की टोपी मूसा को, मूसा की टोपी ईसा को पहनाना शुरू कर दिया। हो रहा नहीं हो रहा? क्यों वो कर रहा है? इसलिए कि आपने तनख्वाह इतनी कम दी, आपका दामाद आए तो एक दिन के नाश्ते पर 1000 रुपया खर्चा करो और अपने इमाम को पूरे महीने में 3000 रुपये दोगे तो उसके बच्चे घास खाएंगे। इसलिए जरूरत इस बात की है, क्योंकि मैं खुद मोहतमिम हूँ बलक दीगर मुत्तहिम हूँ, इसलिए हर मोहतमिम से कहता हूँ कि अपने असातिज़ा की तनख्वाहें अच्छी रखे। हर गांव के चौधरी से गुजारिश करता हूँ इमामों और मोहसिनों की तनख्वाह अच्छी रखी। बहरहाल मुझे अर्ज कर रहा था कि हाफिज बनने की वजह से कोई भूखा नहीं रहेगा, आलिम दीन बनने की वजह से कोई भूखा नहीं रहेगा। आपने नहीं सुना होगा कि कोई आलिम और हाफिज ट्रेनों पे सूटकेस बदल रहा हो और बैंकों में डकैती डाल रहा हो और मोबाइल के ऊपर किसी के एटीएम को लेकर के और उसके पैसे को उड़ाने की कोशिश कर रहा हो। मैं उन जगहों का नाम नहीं लूंगा वरना लोगों को चिढ़ पैदा होगी। दूसरे स्कूलों के लोग ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, एटीएम से चोरी करना, बैंकों में डकैती डालना और ट्रेनों पे सूटकेस बदलना, ये काम वो कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह एक बुजुर्ग हजरत मौला सैयद अबुल हसन अली नदवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे, सुनो अच्छी तरह, मौलवी के मुकद्दर में दौलत नहीं है मगर अल्लाह ने रिस्क बहुत रखा। स्टेज बैठे हुए लोग मेरी तस्दीक करें, आज हाजी तो फैल साहब ने, अल्लाह उनको अच्छा रखे, जो उलमा के लिए खाने का इंतजाम किया था, अल्लाह का शुक्र है। लखीमपुर में एक जलसा था, एक सरदार जी सिख बिरादरी के, उनका शुगर मिल था, उन्होंने आए हुए उलमा के दावत सुबह के नाश्ते का इंतजाम किया। लोगों ने उलमा के मशवरे से मंजूर कर लिया, इससे भाईचारगी बढ़ेगी, मोहब्बत बढ़ेगी। सुबह के नाश्ते में दुनिया और इलाके की सारी नेमतें दस्तरखान पर मौजूद, देसी मुर्गों का सालन, भुना हुआ मुर्ग, तला हुआ मुर्ग, बकरे का सालन, कलेजी, गुर्दा वगैरह वगैरह, ड्राई फ्रूट, चिलगोजा, पिस्ता और बादाम और अखरोट वगैरह वगैरह, हर चीज। 9 बजे का वक्त, भूख लग रही थी, मजे ले लेकर लोग खा रहे थे। वो सरदार जी जिन्होंने कई हजार रुपए खर्च करके दावत का इंतजाम किया था, वो दस्तरखान के कोने पर बहैसियत मेजबान बैठे हुए दूध की फीकी चाय पी रहे थे। एक मौलाना ने कहा, सरदार जी आप भी शरीक हो जाइए। कहने लगे, मौलाना डॉक्टरों ने मेरे लिए सब कुछ बना कर दिया। डॉक्टरों ने फरमाया, उस वक्त समझाया हजरत मौलाना की बात कि अल्लाह ने मौलवी के मुकद्दर में दौलत तो कम रखी है मगर रिस्क बहुत रखा है। खुशामद करके आप खिलाओगे भी जलसे के बाद, मौलाना साहब चाय पी लो, ये अल्लाह ताला का करम है, ये एहसास है कुरान मुकद्दस का, मैंने अपनी आंखों से देखा है। हाँ, हकीमुल इस्लाम हजरत मौलाना कारी मोहम्मद तईम साहब रहमतुल्लाह अलैह के जलवे मैंने देखे, हजरत कारी सैयद सिद्दीक साहब रहमतुल्लाह अलैह की जिंदगी की शान वान मैंने देखी है। अल्हम्दुलिल्लाह एक गाड़ी किसी इंसान को एयरपोर्ट और हवाई अड्डे और स्टेशन चलाने के लिए काफी है। हजरत कारी सिद्दीक साहब रहमतुल्लाह अलैह मद्रास पहुंचे तो 25 गाड़ियां नई शोरूम की निकली हुई खड़ी थी। हर नौजवान का तकाजा था, हजरत मेरी गाड़ी में 2 मिनट के लिए बैठ जाइए ताकि मेरी गाड़ी में बरकत आ जाए। हजरत कारी साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे, दुनिया में गाड़ी वाले बनने की कोशिश मत करो,
ऐसे बनो कि अल्लाह सारी दुनिया की गाड़ियां तुम्हारी बना दे। गाड़ी वाले बनने की कोशिश मत करो, ऐसे बनो कि अल्लाह सारी दुनिया की गाड़ियां तुम्हारी बना दे। ये कुरान का एजाज है। मैंने कर्नाटक के बेलगाम इस्तेमे के अंदर देखा, आखिरी बात अर्ज कर रहा हूँ, मुझे नहीं मालूम मुझे कितना वक्त दिया गया, हजरत तशरीफ लाएंगे मैं उठ जाऊंगा। हजरत जी मौलाना इनामुल हसन साहब रहमतुल्लाह अलैह, अमीर सालिस, बड़ा स्टेज, बड़ा ऊंचा, आप 10 डंडे की सीढ़ी लगाते सामने स्टेज पर नहीं चढ़ सकते थे, डबल गेट पीछे से ताकि कोई स्टेज तक ना आ सके। दूसरे दिन असर के बाद की मजलिस 700 निकाह होने थे इज्तिमा में, तबलीगी इज्तिमा में आजी मुकर्रर थे 50 साहब के जिम्मे, 50 साहब के जिम्मे, 50 साहब के जिम्मे। हजरत तशरीफ लाए, तबर्रुकन एक निकाह पढ़ाकर दुआ कराने लगे। मजमे ने इस अल्लाह वाले को देखा और इस नियत से कि इससे कम से कम मुसाफा कर लेंगे, मुसाफा करने के लिए लोग बढ़े सामने चढ़ने लगे। पुलिस तो नहीं थी, हमारे जैसे रजाकार थे, लोग नहीं माने, बल्लियों पे चढ़ने लगे। हजरत ने मुख्तसर खुतबा दुआ करा करके स्टेज से उतर गए। मैंने अपनी आंखों से देखा कि लोग हजरत की कार के पीछे दौड़े। इस अल्लाह के बंदे से मुसाफा तो नहीं हो सका, लेकिन कम से कम इसकी कार को चूम लो जिस कार पर ये बैठा हुआ है। ये कुरान का एजाज था, ये अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम पर दीन की सुन्नत पर और दीन पर अमल करने के दाज था। अल्लाह रब्बुल जलाल ने कुरान की बरकत से, नबी पाक अलैहिस्सलाम की सुन्नत की बरकत से ये एजाज हमारे बुजुर्गों को अता फरमाया था कि अगर मुसाफा नहीं कर सके तो जिस कार में बैठा हुआ है उस कार को कम से कम चूमने का मौका मिल जाए। मेरे अजीज और बुजुर्गो, अब इंशाल्लाह हजरत का बयानों का तशरीफ रखो। मैं अर्ज कर रहा था कि जनाब रसूल पाक अलैहिस्सलाम पर जो कुरान आया वो कुरान इज्जत वाला, अल्लाह इज्जत वाला और नबी इज्जत वाले, और जो इस कुरान को सीने से लगाएगा खुदा उसको इज्जत जरूर अता फरमाएगा, अल्लाह उसको इज्जत जरूर अता फरमाएंगे। अगर रोड पर झाड़ू लगाने वाले को खुदा भूखा नहीं रख सकते, अगर गवर्नर साहब की अर्दली करने वाले को खुदा भूखा नहीं रख सकता, तो खुदा बंदे कुद्दूस की बारगाह की अर्दली करने वाले हाफिज कुरान और मौलवी को अल्लाह भूखा नहीं रखेंगे। लिहाजा ये शोशा जहन से निकाल दीजिए कि बच्चा हाफिज कुरान बनेगा तो क्या करेगा, आलिम दीन बनेगा तो क्या करेगा, ये खसखसा जहन से निकाल दीजिए। रह गया ये मामला कि हमारे बच्चे को इसलिए नहीं पढ़ाना है, हाफिज कुरान बनाना है कि वो नोट कमाएगा, हमको तो अपनी आखिरत के बनाने के लिए बच्चे को पढ़ाना है। मेरी आखिरत बनेगी और बच्चे की आखिरत बनेगी, रह गई रोजी वो इंशाल्लाह नाक रगड़ कर आएगी। हजरत मौलाना कासिम नानोतवी रहमतुल्लाह अलैह के सामने लोगों ने हजारों की तनख्वाह की पेशकश की, जब 35 रुपए तनख्वाह थी, हजरत ने ठुकरा दिया और फरमाया मियां मेरे घर का खर्चा हर महीने 15 रुपए है, 20 रुपए सोचना पड़ता, मैं खर्चा कहाँ करूँ, मैं हजार लेकर क्या करूंगा, खामखा मुझे लोगों को तलाश करना पड़ेगा, उसका मसरफ तलाश करना पड़ेगा। इसलिए मेरे अजीज और मेरे बुजुर्गों, अल्लाह आप सबको अच्छा रखे, अल्लाह आपके घरों को आबाद रखे, अल्लाह आपकी तिजारतों में बरकत नसीब फरमाए, अल्लाह आप सबकी औलाद को नेक और सालेह बनाए। मेरी ये गुजारिश है कि कुरान के पढ़ने से बच्चा आपका भूखा नहीं रहेगा, और अगर कोई शख्स अपने बच्चे को आईएएस पीसीएस डीएम और एसडीएम जज और कलेक्टर बनाना चाहता है, पहले हाफिज कुरान बना दो, इंशाल्लाह अंग्रेजी के वो मजामीन जो बड़े मुश्किल होते हैं, हिफ्ज कुरान की बरकत से अल्लाह उन मजामीन को इतना आसान कर देंगे कि वो चुटकियां बजाते हुए उन मजामीन को याद कर लेना। एडवोकेट जफरयाब जीलानी मुस्लिम परसला बोर्ड के रुकन थे, आपने नाम सुना होगा, उनका एक वाक्य सुना था, दो मिनट बस बात खत्म। लखनऊ के जलसे में हुफाज की दस्तारबंदी का जलसा था, मैं भी मौजूद था। डॉक्टर साहब को, एडवोकेट साहब को एक 10 मिनट का टाइम दिया गया, उन्होंने एक बात कही, मैं वही सुनाना चाहता हूँ। आप कहोगे तो मौलवियों की बात है, आप इस बनाओ आलिम बनाओ, मौलवियों की बात है। एक एडवोकेट अटॉर्नी जनरल, उन्होंने कहा कि मेरे माँ बाप ने मुझ पर बड़ा एहसान किया, मुझे एडवोकेट बनाया, बहुत पढ़ाया बहुत लिखाया,
लेकिन मुझे अपने माँ बाप से शिकायत, स्टेज पर उन्होंने कही ये बात लखनऊ में, मुझे अपने माँ बाप से शिकायत है, उन्होंने मुझे हाफिज़े कुरान क्यों नहीं बनाया, मुझे हाफिज़े कुरान क्यों नहीं बनाया। फिर कहने लगे उसकी वजह यह है, हाफिज़े कुरान की जो फजीलत अजमत वो तो है अल्हम्दुलिल्लाह, कह लगे दुनिया का फायदा यह है कि मेरे क्लास में एलएलबी करते हुए चंद बच्चे हाफिज़े कुरान थे मुसलमान और हम हाफिज नहीं थे। जिस मजमून सब्जेक्ट को याद करने के लिए मुझे 2 घंटे का टाइम देना पड़ता था, मेरे वो साथी जो हाफिज़े कुरान थे उस सब्जेक्ट को 10 मिनट में याद करके फेंक देते। अल्लाह दिमाग के दरीचों को खोल देता है। आपको अपने बच्चों को हाईएस्ट तालीम देना, हाईएर एजुकेशन देना नहीं रोकता कोई, अल्हम्दुलिल्लाह। हजरत बाणा सैयद अरशद मदनी दामत बरकात हो, हजरत बाणा महमूद मदनी हो, कोई भी नहीं रोकता। अब तो ये आवाज लगाई जा रही है, हम हमारे नौजवान को हर मैदान के अंदर पहुंचना है, लेकिन पहले हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सच्चा गुलाम बनना है, फिर है मैदान में जाना इंशाल्लाह। ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मदुर रसूलुल्लाह का परचम उसके हाथ पर रहेगा इंशाल्लाह। वो पार्लियामेंट में जाएगा तो ईमान की बात करेगा, असेंबली में जाएगा ईमान की बात करेगा, जज की कुर्सी में बैठ कर ईमान की बात करेगा। मेरे सामने हजारों वाकयात है लेकिन वक्त नहीं है, इसलिए मेरे अजीजों, मेरे दोस्त और बुजुर्गों, अपने बच्चों को पहले दीनदार बना दीजिए, फिर जिस मैदान में चाहो ले जाओ। कोई मशीनरी इंशाल्लाह गुमराह उनको नहीं कर पाएगी और किसी मैदान में उनके कदम फिसल नहीं पाएंगे। बस अल्लाह ताला हमें और आप सबको कुरान की अजमत को समझने की तौफीक अता फरमाए। देखो मैं हाफिज़े कुरान अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे 3 बच्चे, मेरे तीनों को हाफिज बनाया। अगर हाफिज बनाने में नुकसान होता वो गलती मैं अपने बच्चों के ना दोहराता। अगर हाफिज अपने बच्चे को हाफिज कुरान बना रहा है और आलिम अपने बच्चे को हाफिज कुरान आलिम दीन बना रहा है, इसका मतलब उसने उसका मजा चखा है, तभी वो अपने बच्चों को इस्लाम फैला रहा है। लिहाजा शैतान के बहकावे में ना आवे, अपने बच्चों को दूनी तालीम से जोड़े, उसके बाद इंशाल्लाह फिर उनको जिस मैदान में आप चाहे ले जाए इंशाल्लाह वही होंगे, जहां भी होंगे वही होंगे। बस अल्लाह ताला अमल की तौफीक दे। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मुबारक हो इन बच्चों की दस्तारबंदी और हजरात काबिरीन की आमद और जनाब हाफिज फजील साहब दामत बरकातहुम की सरपरस्ती इस इदारे के लिए और असातिज़े किराम की मेहनत और कुर्बानी। अल्लाह कबूल फरमाए। वा अलैना।